قل الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين सलातो सलाम हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें। अल्लाहुम्मा صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم। अभी तक लिखते लिखते जिनके कलम की रोशनी खत्म हो गई हो वो फिर से भर लें। क्योंकि जिससे गौसे आजम को प्यार होता है वो काफिरों की आंखों में खार होता है। क्या बात है। हमारे उस्ताद कमर जलालवी के चार मिसरे हैं। बहुत देर से हमारे अहबाब उर्दू ने कलम नहीं चलाया है। ये चारों मिसरे नोट कर लें और मेरी तकरीर का हिस्सा समझें। पढ़ता हूं तो कहती है ये खालिक की किताब है मिसल यहूदी ये सऊदी भी अजाब। क्या कहने पढ़ता हूं तो कहती है ये खालिक की किताब है मिसल यहूदी ये सऊदी भी अजाब। अरे उस कौम के बारे में कमर क्या लिखे काबे की कमाई से जो पीते हैं शराब। क्या कहने क्या कहने बहुत खूब बहुत खूब। क्या कहने बहुत खूब। एहदना सिरातल मुस्तकीम ये अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला उस रास्ते पर जिस पर तेरा इनाम है ना कि उस रास्ते पर जिस पर तेरा कहर है और गजब है जो गुमराहों का रास्ता है। रब ने हमें दुआ का ढंग सिखाया इल्तिजा के अल्फाज बख्शे सूरह फातिहा के जरिए हमें रब से भीख मांगने का ढंग सिखाया। एहदना सिरातल मुस्तकीम हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल मुस्तकीम क्या है। सिरातल लजीन अनअमत अलैहिम जिस पर अल्लाह का इनाम है वही सिरातल मुस्तकीम है। कोई मुझसे अगर ये पूछे एक अच्छी सड़क किसे कहते हैं क्या डिफिनीशन है क्या तारीफ है एक अच्छी सड़क की तो मैं कहूंगा अच्छी सड़क वो है जो सीमेंटेड हो जिस पर सीमेंट लगी हो अच्छी सड़क। अब जिस पर सीमेंट नहीं होगी आप आसानी से समझ जाएंगे वो अच्छी सड़क नहीं है। ऐसे ही आसानी से रब ने अपने बंदों को समझाया है कि जिस पर इनाम हो वही सिराते मुस्तकीम है। क्या कहने सिराते लजीना अनअमत अलैहिम जिस पर इनाम हो वही सीधा रास्ता है। जिस पर इनाम हो वही सिराते मुस्तकीम है और जिस पर रब का इनाम ना हो वो गैर मगलूब अलैहिम वलद्दालीन है। सवाल पैदा होता है रब का इनाम किस पर है। क्या कहने बहुत खूब। क्या बात रब का इनाम किस पर है तो कुरान रहबरी कर रहा है
علم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. اللہ کا انعام نبیین پر ہے, اللہ کا انعام صدیقین پر ہے, اللہ کا انعام شہداء پر ہے, اللہ کا انعام صالحین پر ہے. یہ تو جماعت کا نام لیا جا رہا ہے, اگر ایک ایک نام لے لوں جماعت سے تو اللہ کا انعام محمد الرسول اللہ پر ہے, اللہ کا انعام صدیق اکبر پر ہے, اللہ کا انعام امام حسین پر ہے, اللہ کا انعام غوث اعظم پر ہے, اللہ کا انعام ابو حنیفہ پر ہے, اللہ کا انعام امام شافعی پر ہے, اللہ کا انعام امام غزالی پر ہے, اللہ کا انعام غوث اعظم پر ہے, اللہ کا انعام غریب نواز پر ہے, اللہ کا انعام مخدوم ماہنی پر ہے, اللہ کا انعام ہماری اس صدی کے مجدد احمد رضا پر ہے. اللہ کا انعام مرشدنا جدنا شیخ عبد القادر جیلانی, ان پر بھی اللہ کا انعام ہے. حسین اعظم سید شہداء کربلا اللہ کا انعام ہے, شہیدوں پر اللہ کا انعام ہے, اور جس پر انعام ہے وہ صراط مستقیم ہے, جس پر انعام ہے تو وہ صراط مستقیم ہے. اب امریکہ کے ساتھ چلے, عراق کے ساتھ, تو امریکہ میں کوئی نبی نہیں ہے, امریکہ میں کوئی ولی نہیں ہے. ہمیں نعرہ بھی ساتھ لگاؤ تاکہ بارڈر میں بھی ساتھ چلیں. اور ٹھہر کر کے سنو, جس پر اللہ کا انعام ہے وہ صراط مستقیم ہے. تو ایک نام تو ان کا یہ ہے, گھر کا نام دیا ہوا کہ تمہارا نام عبد القادر ہے, یہ گھر کا دیا ہوا نام ہے, یہ خاندان کا دیا ہوا نام ہے, یہ باپ دادا کا دیا ہوا نام ہے, مگر قرآن نے ان کا نام صراط مستقیم رکھا ہے. قرآن نے ان کا نام صراط مستقیم رکھا ہے کیونکہ جس پر انعام ہے, جس پر انعام ہے وہ صراط مستقیم ہے. تو اگر بغداد پر حملہ ہوا تو در و دیوان پر حملہ نہیں ہو رہا ہے, ہمارے صراط مستقیم پہ حملہ ہو رہا ہے. اگر کربلا کے شہیدوں کا پر حملہ ہو رہا ہے تو یہ کربلا کے شہیدوں اور اہل بیت کے شاہکاروں پہ حملہ نہیں ہو رہا ہے, ہندوستان کے مسلمانوں کے صراط مستقیم پر حملہ ہو رہا ہے. اور میں کہتا ہوں امریکیوں, تمہاری کسی توپ میں اتنی گولیاں نہیں ہیں جتنے ہندوستان میں مسلمانوں کی چھاتیاں ہیں. وجہ کے ہندوستان ہی پر بات یاد آئی, اسی ہندوستان میں ہم کو ہمارے اندر جو کمی آئی اس سے کچھ غیروں نے فائدہ اٹھایا. ہم کچھ غفلت میں آئے, ہم نے خاموشی اختیار کی تو دوسروں کے چکے چلنے لگے. ٹھہرو, سنجیدگی سے سنو. اور نتیجہ یہ نکلا جب ہم کو پلٹ کر اپنے اسلاف سے حرارت ایمانی اور شدت علی الکفار, رحم اور معاملہ پہلی بین المسلمین, یہ اپنے اسلاف سے مانگنا, اپنے بزرگوں سے مانگنا, ہمیں ماضی کی طرف پلٹنا ہے. سعودیوں, امریکہ نے کسی مردے کو زندہ نہیں کیا ہے, نوٹ کیا جائے, امریکہ نے آج تک کسی مردے کو زندہ نہیں کیا ہے, مگر جب خدا کا کرم عیسیٰ پر ہو گیا تو ٹھوکروں میں زندگی بچنے لگی. اور غوث اعظم نے زندگی بخشی ہے. تو اگر سعودی کی طاقت امریکہ ہے تو ہماری طاقت مصطفیٰ ہے, ہماری طاقت ہمارا رسول ہے. تم ڈسپیوٹ کیا, کیوں عراق کے پیچھے ہاتھ دھو کر تب پڑ گئے,
प्रॉब्लम क्या? इतना ही तो है कि फौज लेके कुवैत में चले गए, कुवैत सऊदियों, कुवैत सऊदियों, ईमानदारी से बताओ ये लफ्ज कुवैत तुम कई साल से जानते हो? वाह वाह क्या बात है, वाह वाह, कितने साल से तुम्हारी नॉलेज में ये कुवैत है? हाउ मेनी इयर्स पास, कितने साल गुजरे कुवैत में? क्या बात, वाह वाह, मुझे बताओ क्या सिद्दीक अकबर के जमाने में कुवैत था? क्या खुल्फाए राशिदीन के जमाने में कुवैत था? क्या अली मुर्तजा की इमारत में कुवैत था? अच्छा खिलाफत राशिदा के बाद खिलाफत बनी उमैया हुई तो क्या कुवैत था? खिलाफत बनी उमैया के बाद खिलाफत बनी अब्बास में क्या कुवैत था? खिलाफत बनी अब्बास के बाद सलजूकी इक्तदार में क्या कुवैत था? सलजूकियों के बाद खिलाफत उस्मानी आले उस्मान के जमाने में क्या कुवैत था? अरे जो नहीं था वो आया कहां से? जायज होता तो पहले से होता, जायज होता तो पहले से होता, बाद में अचानक हुआ है। जब हमने पता लगाया तो मालूम हुआ कि कुवैत को मुसलमानों ने नहीं बनाया है, ये बर्तानिया के अंग्रेजों ने बनाया है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनाया है। मालूम ये हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने बनाया है। मैंने जब गवर्नमेंट से पूछा, ब्रिटिश गवर्नमेंट तूने इसको कहां से बनाया है? कहा इराक को काट करके बनाया है, इराक को काट करके बनाया है, इराक को काट करके बनाया था। जब अब इराक में कमजोरी थी तो चुप था, अब अल्लाह ने काफी तौफीक बख्शी तो कटा हुआ हिस्सा ले लिया। और ये बात सऊदियों की समझ में आवे या ना आए, हिंदुस्तान के लोगों की समझ में खूब आती है। इस पर मैं तवज्जो चाहूंगा अपने तमाम सहाफी हजरात का ताबुन भी चाहूंगा कि इस पर तवज्जो दें, ये पॉइंट है। आज इंडिया में कोई भी नेशनल लीडर किसी भी पार्टी का हो, चाहे भागता हो चाहे भाजपा हो, और आज ये दोनों रोल प्ले कर रहे हैं, दिल्ली से भागता है, महाराष्ट्र में भाजपा है। कोई भी नेशनल लीडर, कोई भी कौमी रहनुमा, कोई भी सियासी मुदब्बिर और कोई भी हिंदुस्तान से मोहब्बत करने वाला, पैट्रियटिज्म, हुब्बुल वतनी और अपने मुल्क से प्यार रखने वाला, क्या कोई कश्मीर से कन्याकुमारी तक कोई ऐसा लीडर मिलेगा जो ये कह दे कि गोवा पर हिंदुस्तान का हमला गलत था? इंडिया ने जब गोवा पर अटैक किया तो कौन कहता है यह गलत था? पुर्तगाल की हुकूमत थी, गोरों की उस पर हुकूमत थी, गोरों ने हिंदुस्तान के उस हिस्से को हिंदुस्तान से काट के अलग कर दिया था। क्योंकि हिंदुस्तान ताकतवर मुल्क है इसलिए 15 साल में ले लिया, इराक कमजोर था इसलिए 40 वर्ष लग गया, लेकिन हकदार तक पहुंचा है। इसलिए तुम कुवैत पर हमले को जा रही यह नहीं कह सकते, बल्कि यूं कहो कि कटा पिटा हिस्सा लूटे पीटे को मिल गया। जिसका माल था उसे मिल गया, इसलिए तुम ऐसी बात नहीं कर सकते। और रह गई बात यह कि एम सुन्नी मुसलमानों तुमको क्या हो गया है, तुमको क्या हो गया है के? ये अच्छा देखो भाई, दलाई लामा से किसी ने पूछा, मिस्टर दलाई लामा व्हाट डू यू से अबाउट कुवैत? उनका जाने दो भाई, कुवैत के मामले पर इतना चिल्ला रहा है अमरीका, लेकिन जब तिब्बत हमसे चीन ने फौजी ताकत के बुनियाद पर तिब्बत ले लिया तो अमरीका सो रहा था, इंग्लैंड रो रहा था, अमरीका खो रहा था, सऊदी अरबिया बोल नहीं रहा था। बात यह है कि तिब्बत में पेट्रोल नहीं है इसलिए अमरीका को मोहब्बत नहीं है, और यहाँ पेट्रोल है। मालूम हुआ कि तुम्हारा भी दुनियादाराना रोल है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आले सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। और एक बात और सुनो, मैं चाहता हूँ कि जो भी डाउट्स हैं वो मैं रफा कर दूं। इसलिए हिंदुस्तान मानता है कि जिस तरह कश्मीर हमारा टूटंग है और इसको दुनिया की कोई ताकत हमारे मुल्क से जाबेराना तौर पर अलग नहीं कर सकती, उसी तरह कुवैत इराक का एक टूटंग है। एक अखंड इराक के लिए जरूरी था कि कुवैत को उसमें शामिल किया जाए, बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि कुवैत के वो हिस्से जो कुर्दिस्तान के नाम पर कुछ तुर्कियों को दे दिए गए हैं उन्हें भी भाईचारे के माहौल में लेकर पलटा दिया जाए, ताकि मालूम हो जाए
جائے کہ وہ عظیم رب بنانے جا رہے ہیں. میں یہ کوئی سرکاری سطح سے نہیں بول رہا ہوں بلکہ میری دلی خواہش یہی تھی کہ رئیس صدر محترم جناب صدام حسین, بات تو آپ کے ملک تھی آپ جانے, مگر ہم تو اس وقت آپ کو اپنی آنکھوں پر اٹھا لیتے, اپنے سروں پر اٹھا لیتے اگر آپ کی یہ لڑائی کویت میں ٹھہر نہ گئی ہوتی, بلکہ ان شرابی نجدیوں کو, ان وہابی نجدیوں کو, ان غدار رسول کو اگر حرمین سے نکالو گے تو تمہاری فوج بغداد میں رہے گی, سنی مسلمان مدینے میں نظر آئے گا, مکے میں نظر آئے گا. میں ایک بات اور عرض کرنا چاہوں گا, مجھے بتا دیجئے کہ ہندوستان میں لگ بھگ ایک ہزار برس سے مسلمانوں کی حکومت کنٹینیوس چلی آ رہی ہے, بہادر شاہ ظفر معزول ہوئے کی نہیں, بتاؤ عیاش نوابوں کو ہٹایا گی کی نہیں, اور یہ جو عیاشی اور رنگ رنگلی منانے والے راجے مہاراجے تھے وہ سب ختم کیے گئے کی نہیں. میں کہتا ہوں کہ جب مغلوں میں رنگیلے شاہ پیدا ہوں, جب مغلوں میں رنگیلے شاہ جیسے لوگ پیدا ہوں گے تو وہ حکومت کا حق کھو بیٹھتے ہیں. حکومت عیاشی کے لیے نہیں لی جاتی بلکہ نظم و نسق, عدل و مساوات کو برپا کرنے کے لیے, اسلامی نظام کو قائم کرنے کے لیے. لیکن سعودی عربیہ, تو نے اسلام کے دل پر خنجر مارا ہے. ایک سعودی لڑکی شہزادی, پرنس آف فیملی, پرنسس, امریکہ نے ایک شہزادی کی آوارگی پر ایک فلم بنائی, یو کے نے, یونائٹڈ کنگڈم آئی مین انگلینڈ نے, اس کے کسی پرائیویٹ آدمی نے, برٹش نیشنل نے ایک فلم بنائی, تو سعودی عربیہ نے دھمکی دی کہ اگر وہ پوری ویڈیو کیسٹ سعودی گورنمنٹ کو نہ لوٹائی گئی تو انگلینڈ سے سفارتی تعلقات ختم کر دیے جائیں گے, اور کر دیے گئے. اپنی لڑکی جو نشے اور آوارگی میں ڈوبی ہو اس کی بے عزتی پر یہ برطانیہ سے تعلقات توڑ لیتے ہیں, لیکن رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ زہرا کے خلاف سینیٹک ورثے ہوئے جب رشدی نے اسلام کو گالی دی تو سعودیہ کی ہمت نہیں پڑی کہ برطانیہ سے اپنے تعلقات توڑ سکے, انہیں کوئی حق نہیں پہنچتا. جو دھرم نہیں بچا پایا ہے وہ حرم بھی نہیں بچا سکتا, اور اس کے لیے اب پوچھتے صدام حسین سے بھی پہلے, اور صدر صدام حسین کے زمانے میں, اور صدر صدام حسین کے بعد والے زمانے میں, آپ بغداد شریف جاؤ آنکھیں چکا چوندھ ہو جاتی ہیں. آپ تمرے بنی ہاشم, شاہکار وفا, عباس علم بردار کے روزے پر حاضری دو, نظریں دیکھتی رہ جاتی ہیں. سکینہ کا تابوت, امام حسین کا روضہ, غوث اعظم عبد القادر جیلانی کا آستانہ, بس دیکھتے رہ جاؤ. جن افراد کو, جن افراد کے روزوں کو عراق کی حکومت نے اپنی نگرانی میں پاکیزہ صاف ستھرا, جس کی تزئین, جس کی سجاوٹ اور جس کی تزئین کی تمام ذمہ داری حکومت نے لی ہو, ایک سعودیہ ہے جنت البقیع میں جا کے دیکھو, جنت المالا میں جا کے دیکھو, ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ مزار کو جیسے بلڈوزر سے توڑ دیا گیا ہو. جنت البقیع میں 50,000 صحابہ کرام اور تابعین کی مزاروں کو توڑنے والی حکومت, فاطمہ زہرا کے گنبد کو توڑنے والی حکومت, عثمان ذوالنورین کے مزار کو توڑنے والی حکومت, امیر حمزہ کے مرکز پر بلڈوزر چلانے والی حکومت, صحابہ کرام کی چھاتی پر جوتا اور بوٹ پہن کر چلنے والی حکومت, سنیوں اٹھاؤ اور ایسی باطل حکومت کی دھجیاں اڑا دو تاکہ نہ سعودیہ رہے نہ پٹرول ڈالر کے بکے ہوئے غلام نظر آویں. اگر بکنا ہی ہے تو ہمیں سعودیہ کی ریال سے نہیں, رسول پاک کی آل کے ہاتھ میں بکنا ہے. تکبیر,
آپ ذرا غور فرمائیے، یہ مسٹر فہد، ان کے اگر لفظ کا بھی ترجمہ کیا جائے تو صرف تفریح بن جائے. مسٹر فہد کا حال یہ ہے کہ یہ اپنے پیر سے چل نہیں سکتے. آج 3 سال ہو گیا ہے فہد بن عبدالعزیز اپنے پیر سے چل نہیں سکتے. اسی لیے جب ایجپٹ میں کانفرنس ہوئی تھی کہ کوئی آپس میں سمجھوتا عربی ڈھانچے میں عربوں کے اپنے ماحول میں سمجھوتا ہو جائے، اس میں جب یہ گئے تھے تو ہوائی جہاز سے یہ کھڑے کھڑے اترے ہیں، لفٹ لگائی گئی تھی کیونکہ 2 قدم چل نہیں سکتے. ایسی حاکم جو اپنے پیر سے نہ چلتا ہو اسے یقیناً امریکہ کے پیروں کی ضرورت ہے. جو اپنے پیروں سے نہ چلتا ہو اسے امریکی پیروں کی ضرورت ہے، اور جسے چلنا نہیں آتا اسے دیش بچانا کیا آئے گا. اس لیے ضروری ہے اب جناب یہ ہوا کہیں ہم پر حملہ نہ کر دیں. امریکہ آیا اور یہ کہتے ہوئے آیا کہ اگر عراق نے سعودی عربیہ پر حملہ کیا، اگر عراق نے سعودی عربیہ پر حملہ کیا تو ہم ڈیفنس کریں گے، ہم ڈیفنس کریں گے. کب ڈیفنس کریں گے؟ جب سعودی عربیہ پر حملہ ہوگا. کب ڈیفنس کریں گے؟ جب عراق سعودی عربیہ پر حملہ ہو کرے گا. یہ آپ کی 1,00,000 فوج 1.5 لاکھ فوج کا وہاں کب حرکت میں آئے گی؟ جب عراقی آرمی سعودیہ پر اٹیک کرے گی. یعنی جب تک سعودیہ پر اٹیک نہیں ہوگا یہ صرف کھاتے رہیں گے، یہ صرف بارڈر پر سوتے رہیں گے، یہ صرف سعودی عربیوں کو بل پیمنٹ کرنا ہوگا. آج کتنے سور منگائے گئے، آج کتنی شرابیں بانٹی گئیں، آج کتنے غیر ذبیحہ کھلائے گئے، آج کتنے حرام کاریاں ہوئی. میں پوچھتا ہوں مسجد حرام تو کی بات الگ ہے، ہم جزیرۃ العرب میں ایک خنزیر برداشت نہیں کر سکتے، اور اگر امریکہ کو تمہیں کھلانا ہے تو ہمیں مل کر تمہیں مٹانا ہے اور اپنا حرم بچانا ہے. پوچھتا ہوں یہ تقوی و طہارت اور بڑی گاڑھی عربی بولنے کے لیے اس ملک سے آ رہے ہیں، کویت سے آ رہے ہیں، سعودیہ سے آ رہے ہیں، نود یہ ندوا سے آ رہے ہیں، یہ ندوۃ العلماء سے آ رہے ہیں، یہ دارالعلوم دیوبند سے آ رہے ہیں، یہ تبلیغی جماعت سے آ رہے ہیں، بڑی گاڑھی عربی بولتے ہیں، حرام و حلال میں ہے اتنا ہرو حرف حلقی سے نکالتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے صرف 5 حروف حلقی کے علاوہ کسی اور حرف کا اتنا مطالعہ نہیں کیا ہے. مگر ان سے پوچھو کہ یہ ہم جب حاجی لوگ ہندوستان سے جاتے ہیں، جب حاجی لوگ ہندوستان سے جاتے ہیں تو ہم امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کا قرآن ترجمہ قرآن کندولی ماں نہیں لے جا سکتے، محدث اعظم کا ترجمہ قرآن معرف القرآن نہیں لے جا سکتے، ہم اپنے ساتھ وظیفے کی کتاب نہیں لے جا سکتے، ہم مجموعہ دعا لے نہیں جا سکتے، ہم دعاؤں کے مجموعہ نہیں لے جا سکتے، ہم پنچکورا نہیں لے جا سکتے، ہم دلائل الخیرات بھی اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے. ہمارے اوپر پابندی ہے کہ ہندوستان سے آنے والوں دلائل الخیرات ساتھ میں مت لاؤ، قرآن شریف ساتھ میں مت لاؤ، بیضاوی ساتھ میں مت لاؤ، وفا الوفا ساتھ میں مت لاؤ، ترمذی کو ساتھ میں مت لاؤ، مسلم کو ساتھ میں مت لاؤ، صحیح بخاری کو ساتھ میں مت لاؤ، تم اپنے ساتھ کوئی کتاب نہیں لا سکتے. مگر جب ان امریکی بھیڑیوں کو سعودیہ نے بلایا ہے تو اجازت دے رہا ہے کہ تم بائبل اپنے ساتھ لے آؤ، اپنی عیسائی دھرم کی کتاب لے آؤ، تسلیس کے گھروندے پر مشتمل کتاب لے آؤ، جس کرم میں تحریف کر دی گئی ہے اسے لاؤ، جو محرم بائبل ہے اسے لے آؤ. میں کہتا ہوں جو رسول اللہ کی زمین پر نکالی ہوئی بائبل کو دوبارہ بلا رہا ہو ایسی حکومت کو دنیا سے نکال دو، زندگی سے نکال دو، ایسے اندھیرے میں انہیں ڈال دو کہ وہ زندہ رہ کر کے بھی مردہ نظر آوے، ایسے اندھیرے میں ڈال دو کہ وہ زندہ رہ کر کے بھی مردہ نظر آوے. اور تم ہمیں للکارتے ہو، تم ہندوستان کو للکارتے ہو، ہندوستان کی غریبی کو للکارتے ہو، تم اپنی جماعت کی امیری پہ گھمنڈ کرتے ہو، تو تم کو تمہاری امیری مبارک ہو. کویت کے امیر تو نے اپنا نام جابر رکھا تھا مگر ایک سچے تھپڑ نے مجبور بنا دیا ہے. آج تو نے اپنا نام جابر رکھا تھا مگر تو تائف میں سسک رہا ہے. آج تو سعودی عربیہ کی روٹی پر پڑ رہا ہے. آج تجھے قدرت نے جابر نہیں مجبور بنا دیا ہے. اب تو جابر نہیں مجبور بن گیا ہے. ایک صداقت کا تھپڑ تو برداشت نہ کر سکا اور تو مجبور ہو گیا ہے. تو کہتا میں امیر تھا، میں امیر ہوں، میں امیر رہوں گا. تجھ کو اگر اپنی امیری پہ ناز آئے تو ہم غریب سنیوں کو اپنی غریبی پہ ناز آئے، اس لیے کہ امیروں کے پاس کوئی امیر نواز نہیں، ہم غریبوں کے پاس غریب نواز آئے. تکبیر، نعرہ رسالت، سلطان الہند غریب نواز. اب تم یہ جب قحط میں انسان متاثر ہوتا ہے، جب بھوک میں انسان متاثر ہوتا ہے، بیماری میں انسان متاثر ہوتا ہے، کیا بات پکڑی ہے؟ امریکہ بولا سینکشن کر دو،
वजह यह कि इराकी आर्मी ने मुझसे पूछे बगैर, विदाउट द परमिशन ऑफ यूनाइटेड स्टेट, बगैर मुझसे पूछे वो कुवैत में चले गए। कुवैत में जाना एग्रेसर है, कुवैत में जाना जारहियत है। ए अमरीका, कभी तुझे यह तौफीक हुई कि तू इसराइल से पूछे कि सहराए सीना में जाना कैसा था, गोलान में जाना कैसा था, उर्दुन पे हमला कैसा था, फिलिस्तीन छीनना कैसा था, बैतुल मुकद्दस पे कब्जा कैसा था, लेबनान पर हमला करना कैसा था। जब इसराइल लेबनान पर हमला करे तो अमेरिका चुप है, सऊदीया चुप है, बर्तानिया चुप है, नेदरलैंड चुप है, बेल्जियम चुप है, जर्मनी चुप है, रशिया चुप है। जब इसराइल आगे बढ़े तो खाली एक बयान दे दिया मॉस्को में, मैं कहता हूं यहां तो एक कोच लिया है, इसराइल ने तो अपने पड़ोसियों के सारे इलाके लिए है। कई मुल्कों पर अलग अलग हमले किए, इजिप्ट पर हमला किया, सेंक्शन नहीं हुआ। ये सलामती काउंसिल, सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबर एक नहीं हुए कि सब एक हो जाएं। कभी अमेरिका ने वीटो कर दिया, कभी इंग्लैंड ने वीटो कर दिया, एक नहीं हुए। यहूदी है ना, यहूदी उर्दुन पे नाजायज हमला किया, इसराइल ने मिस्र पे नाजायज हमला किया, इसराइल ने सीरिया पर हमला किया, इसराइल ने लेबनान पर हमला किया। मारे डर के, खौफ से सीरिया और मिस्र डर गए कि लाओ अब थोड़ा सा इनके साथ हो जाओ, दोबारा ना हमला कर दें। मगर उर्दुन की खैरियत इसमें थी कि उसके हुक्मरान शाह हुसैन थे और उनकी रगों में हाशमी खून था, इसलिए अमेरिका की दोस्ती छोड़कर मदीने वाले की मोहब्बत में आ गए। और बगदाद को बचाना, आलम इस्लाम के मरकज को बचाना, वाशिंगटन को छोड़कर बगदाद के करीब हो गए। ये उनकी हाशमियत थी जिसने उन्हें बचाया, बढ़ाया, वेलकम करते हैं। मगर हम पूछना चाहते हैं कि खुद अमेरिका ने पनामा पर जब फौजी यलगार किया तो कौन सा सेंक्शन हुआ, कौन सी पाबंदी लगी, कब मार्केट बंद हो गई। अमेरिका दादागिरी करे तो यूएनओ चुप रहे, सिक्योरिटी काउंसिल खामोश रहे, तो मुझे ये कहने की इजाजत दी जाए कि यूएनओ इंसाफ का इदारा नहीं। नोट कीजिए, अक्वामे मुत्तहिदा इंसाफ का इदारा नहीं, अमेरिका की रखेल है। जैसा अमेरिका कहेगी उसकी परमाणु रखेल वैसा करेगी। क्या कहने, बहुत खूब। इसने ईरान को इराक से लड़ाया, इन्हीं अरबों ने, ये कुवैतियों ने, सऊदियों ने, हम शेयर करेंगे, हम केयर करेंगे, लेकिन नतीजा ये निकला कि लोन में बदल दिया। अब ये कर्जा तुम्हारे ऊपर है, ये तुम लोन अदा करो, तुम्हें परेशान करेंगे, तुम्हारा पेट्रोल भी चोरी करेंगे, तुम्हारा पेट्रोल नहीं लेने देंगे। और उसको जब हमने, तुमने 18 रुपये और तुमने 18 अमरीकी डॉलर पर बैरल जो तुमने दाम मुकर्र किया, हमने तो अमरीका को 12 में बेचा है, हमने अमरीका को 12 में बेचा। पूछो इस कुवैत के जाबिर से कि जब सारी दुनिया 18 डॉलर पर ले रही थी, 18 अमरीकी डॉलर पर बैरल ले रही थी, तो ये अमरीका को 12 में क्यों बेचा। अमेरिका इनका मुर्शिद था, इनका उस्ताद है, इनका रखवाला है, इनका मालिक मौला है, क्या है कि तुमने 12 में दिया क्यों। सद्दाम हुसैन साहब, आप 12 के भाव से ले लीजिए। उनका जब मार्केट रेट 18 है तो 12 के भाव से क्यों लूं। अरे ये चोर भी हैं, गासिब भी हैं। अगर इन गासिबों और चोरों को हटाकर बगदाद वाले ने ले लिया तो क्या बुरा किया। अरे गौसे आजम तो पहले भी चोर को निकाला करते थे, निकालने का ढंग अलग था, निकालने का ढंग अलग था। या तो वली बना देते थे या इलाके से निकाल लिया करते थे, पहले वली बना दिया था, इलाके से निकाल दिया। तुम कहते हो सेंक्शन करेंगे, तुमने मुझको सऊदी अरबिया समझा, तुम आले सऊद समझते हो, सेंक्शन से आले सऊद डर जाए। या कुवैत से पुराने मछली मारने वाले मछेरे जिनको ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इम्पायर बना दिया, उन मछेरों को अमीर बना दिया, ऐसे मछेरे, ऐसे मामूली धंधा करने वाले, इनको इक्तदार की कुर्सी मिल गई। अरे ये भूख से डर जाए तो डर जाए। और अमरीकियों,
और मिसेस थैचर, मिस्टर जॉर्ज बुश, यू विल प्रोटेक्ट हरमैन। तुम हरमैन बचाओगे? हरमैन बचाने के लिए फहद बिन अब्दुल अजीज ने हरमैन को बचाने के लिए जॉर्ज बुश को बुलाया। इसका मतलब वो अमेरिका में जॉर्ज बुश है और सऊदी अरबिया में जॉर्ज बिन बुश है। मालूम होता है इन्हीं का भतीजा है या बाबा है। बुलाया है, बचाओ वरना सैंक्शन कर देंगे। हम बहुत सीरियसली एक बात कहना चाहते हैं और बहुत मुख्तसर में, क्योंकि बहुत कुछ कहा जा चुका है और आपने दीवारों पर खड़े होकर के ये बाउंड्री वॉल में खड़े होकर, जब जगह नहीं रह गई बाउंड्री वॉल में खड़े होकर के आपने तकलीफ से सुना है, तो ये पहचान है, ये अलामत है इस बात की कि जब आशिकों का मजमा जमा होता है, जब गौसो ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन हसन संजरी के दीवानों का मजमा जमा होता है, जब सहाबा और अहले बैत के चाहने वालों का मजमा जमा होता है, तो जितनी भी बनी हुई दीवारें हैं सब टूट जाया करती हैं। क्या कहना है? जितनी बनी हुई दीवारें हैं सब पर हम चढ़ जाते हैं। अभी तो उम्मीद है कि सऊदीया को समझ आ जाए, सऊदी अरबिया के हुक्मरान को समझ आ जाए और वो अमरीकियों को लौटा दे। इस उम्मीद पर अभी हम दीवार पे चढ़े हैं और अगर हमारी ये उम्मीद खत्म हो गई तो फिर हम उन्हीं पर चढ़ाएंगे। यही हमारा आखिरी फैसला है। आप इससे मुत्तफिक हैं कि नहीं? भूटान को धमकी दो, भूटान को धमकी दो शायद डर जाए, तिब्बत को दो शायद मरूब हो जाए, नेपाल को भूख प्यास की धमकी दो शायद लरस जाए, मगर इराक को भूख और प्यास की धमकी मत देना, क्योंकि इराक में करबला है और करबला यजीद का सैंक्शन झेल चुका है। वाह वाह, सर नहीं झुकाया, गर्दन कटा दिया। तो सुनो, जब इराक में यजीद को करबला ने जमने नहीं दिया, जब इराक में शामी यजीद को हुसैन ने जमने नहीं दिया, तो ये अमरीका और सऊदीया के पलीस को आज भी हुसैन जमने नहीं देंगे। नारे नारे रोशिया। दौलत की फरावानी में इस्लाम इतना नहीं बढ़ा है, तजारत की फरावानी में जब माशी ताकत बढ़ने लगी है तो इस्लाम इतना नहीं बढ़ा जितना गरीबी में। मक्के में इस्लाम बहुत गरीब था, तेजी से बढ़ रहा था। मदीने में बहुत गरीब था, तेजी से बढ़ रहा था। लेकिन जैसे ही तेज तेल आना शुरू हो गया, माल आना शुरू हो गया, इस्लाम की तबलीग धीरे धीरे कम होने लगी। गौसे आजम को जरूर फिक्र हुई होगी, इमाम हुसैन को जरूर तरद्दुद हुआ होगा, अली मुर्तजा को जरूर ख्याल आया होगा कि समीरी ने इस्लाम की तबलीग रोक दिया है, इसलिए इराक में गरीबी पैदा की जाए, गरीबी का माहौल बनाया जाए, मुफलिसी का माहौल बनाया जाए, इन्हें भूखा भी रखा जाए, प्यासा रखा जाए, क्योंकि जब इराक भूखा होगा तो बच्चे भूखे होंगे तो अली असगर याद आएंगे, जवान भूखा होगा तो अली अकबर याद आएंगे, और फौजी की गर्दन कटेगी तो शहदाए करबला याद आएंगे। जरूरी है कि हमें भूखा भी रखा जाए, प्यासा भी रखा जाए, क्योंकि जब मुसलमान भूख और प्यास में तड़पता है। मगर एक बात अच्छी तरह से सुन लो, ये बात इराक तक नहीं रह जाएगी, सऊदियों इसे नोट कर लो, ये बात इराक के जुग्राफिये में महदूद नहीं रहेगी, ये बगदाद के शहर का मामला नहीं है, ये करबला मोल्लाही का मामला नहीं है, ये नजफ अशरफी का मामला नहीं है, ये सिर्फ आजमिया और काजमिया मोहल्ले में घिर के नहीं रह जाएगा। अगर अमरीका के जुल्म सितम और सऊदी अरबिया की बर्बरियत और जानवरियत और हैवानियत के नतीजे में अगर बगदाद का कोई बच्चा भूखा मर गया, तो हम सऊदी अरब को भारत की धरती पर मिटा देंगे। हम उन्हें कहीं पर मिटाने के लिए हम उसका इंतकाम अपने मुल्क में लेंगे। इस पुराने मुल्क में हम नजदियों जैसे फिरका परस्तों और तन नजरों को अपने मुल्क में रहने नहीं देंगे, इसलिए कि हम फिरका परस्ती अपने मुल्क में नहीं चाहते, तन नजरी हम नहीं चाहते। ये तन नजरी ही है कि मस्जिद हराम खतरे में है, ये तन नजरी ही है कि बैतुल मुकद्दस खतरे में है, और ये भी तन नजरी है कि बाबरी मस्जिद भी खतरे में है, ये भी तन नजरी है। आज मेरी जबान को कोई रोक नहीं सकता, ये जबान हिंदुस्तान की जबान रही, मेरे ईमान जबान है, बोलते कुरान की जबान है, आज इस जबान को कोई रोक नहीं सकता। इसलिए हमें बहुत उम्मीद। देखो मेरे दोस्तों, अक्सर लोगों ने मुझसे पूछा कि बाबरी मस्जिद के सिलसिले में कोई जुलूस जलसा क्यों नहीं। मैंने कहा भाइयों, एक मरतबा शाबानों का मैटर आया था और मुस्लिम पर्सनल लॉ में एक ऐसा मुदाखलत हो गई थी जिसके लिए हमने गवर्नमेंट से पूछा कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ऐसा अमेंडमेंट कर दिया जाए जिससे मुस्लिम पर्सनल लॉ सेफ हो जाए। तो मूड नहीं था
जब उनका मूड नहीं था तो हमने जलसे करने शुरू किए, हमने कॉन्फ्रेंस करनी शुरू कर दी, गवर्नमेंट का मूड बनाना शुरू किया, सेंट्रल गवर्नमेंट के मिजाज बनाना शुरू किया। अब गवर्नमेंट धीरे धीरे माइंड मेकअप करने लगी, बिहार में कॉन्फ्रेंस हो रही है, यूपी में कॉन्फ्रेंस हो रही है, बंबई में तो 3 महीने तक मुसलसल मुस्लिम पर्सन अल्लाह के लिए जलसे, और जो जुलूस निकाला गया उसमें 1 मिलियन मुस्लिम इन माई प्रोसेशन, 10 लाख मुसलमान इसी से हमारे साथ हमारी कयादत में इन माई लीडरशिप, वो लोग सब निकले और गए, मेमोरेंडम दिया गया, उसमें मैंने काम किया, और जब गवर्नमेंट का मूड बन गया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में अमेंडमेंट हो गया, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो इफेक्ट डालता था वो खत्म हो गया कॉन्स्टिट्यूशन में बदलने से। तो गवर्नमेंट का जब मूड नहीं होता तब हम मूड बनाते हैं, मगर हमको तो वजीर आला उत्तर प्रदेश का मूड बना बनाया नजर आ रहा है। और इसीलिए हम लोग कड़क होने के बजाय जब हमने देखा कि यूपी गवर्नमेंट जो है वो ने अपने वादों के हिसाब से, अपने अल्फाज के हिसाब से इंतजामिया की जिम्मेदारी और न्यायपालिका और इंसाफ के तकाजे को पूरा करती हुई बाबरी मस्जिद के तहफ्फुज की जिम्मेदारी ले लिया है, उसको टूटने नहीं देंगे, उसको छेड़ने नहीं देंगे, उसे गिरने नहीं देंगे। तो जब मूड बना हुआ है तो हम कड़क क्यों बने? हम मुलायम बन गए। हम कड़क क्यों बने? हम कड़क क्यों है? अल्लाह मोहम्मद एक बात तुम बताओ, लेकिन याद रखना अगर हुकूमत मुलायम, हम मुलायम हुए हैं इसलिए कि हुकूमत कड़क है, लेकिन अगर हुकूमत मुलायम बन गई तो हम काक हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मद बिन मुबारक वसल्लम सलातो व सलाम अलैहि या रसूलल्लाह। और इसीलिए हम प्रेसिडेंट के उस ऑर्डिनेंस का वेलकम करते हैं, वेलकम फ्रॉम माई तबलीग सीरा, जो ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने दिया है उसका हम वेलकम करते हैं, और तबलीग सीरत के सेक्रेटरी जनरल की हैसियत से हम उम्मीद करते हैं कि ऑनेस्टली इम्प्लीमेंटेशन भी होगा। तो चाहे हाँ, तो क्या सऊदियों को मक्के मदीने में इमामत करने का हक है? तुम बोलो। तो अब हरमान सऊदियों की जागीर है? नहीं। तो फिर हरमैन और बैतुल मुकद्दस को मुसलमानों के तमाम मुल्क मिलकर कमेटी बनाए, हर मुस्लिम मुल्क से मिंबर लिया जाए और वो कमेटी बैनल इस्लामी कमेटी हो और उसकी निगरानी में बैतुल मुकद्दस भी हो और हरमैन भी हो, ताकि जैसे बगदाद में गुंबद चमक रहा है जन्नतुल बकी में कोई दमक रहा है। क्या कहने? तो सऊदियों को निकालने का तरीका क्या है? सऊदियों से छुट्टी पाने का रास्ता क्या है? अमेरिका को निकाल दो, क्योंकि जब अमेरिका को मार के हम निकालेंगे तो जो उसके गुलाम है ऑटोमेटिक पीछे पीछे चले जाएंगे। दुनिया अच्छी तरह जानती है कि अमेरिका के दो सियासी बच्चे हैं, सियासी दो औलाद है, एक बेकलमा है एक बाकलमा। अमेरिका के बेकलमे लड़के का नाम यहूद है और बाकलमा फरजंद का नाम सऊद है। इसीलिए जब अरबों को सताया जाता है तो अमेरिका यहूद को इस्तेमाल करता है, और जब इस्लाम को सताया जाता है तो अमेरिका सऊद को इस्तेमाल करता है। जब अरबों को सताया जाता है तो यहूद का इस्तेमाल होता है, और जब मुसलमानों को सताया जाता है तो सऊद का इस्तेमाल होता है। इसलिए मुझे बताओ कि अब हम जब हज करने जाएंगे तो सऊदी अरबिया में किसकी हुकूमत है? इसलिए कि अब कितनी फौज आनी चाहिए सऊदी अरबिया में, कितनी जानी चाहिए, कितना F-16 आना चाहिए, कितना नहीं आना चाहिए, कब टेक ऑफ करना चाहिए, कब लैंड करना चाहिए, ये तो बादशाही के हुक्म से होता है ना, ये तो प्रेसिडेंट ही के हुक्म से होता है और ये अमेरिका के हुक्म से हो रहा है। तो जब पूरी नेवी अमेरिका के पास है
بریہ امریکہ کے قبضے میں، بحریہ امریکہ کے قبضے میں، فضائیہ امریکہ کے قبضے میں، تو پریکٹیکلی امریکہ سعودی عربیہ کا بادشاہ بن گیا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، اب مجھے بتاؤ، حج کرنا زیادہ ضروری ہو گیا یا جہاد؟ اس لیے میں اعلان کرتا ہوں کہ حج عبادت بھی ہے اور باطل شکنی بھی ہے۔ ہم حج عفرت کو چومنا بھی حد سمجھتے ہیں اور شیطان کو کنکری مارنا رمی جمار کو بھی اپنی عبادت سمجھتے ہیں۔ اب کی حج میں ہم چومیں گے بھی اور ماریں گے بھی۔ اس کے لیے تیار ہو کہ نہیں؟ بولو، جنہیں اللہ اگر حج کے لیے لے گیا، اگر تمہیں تمہارے رسول نے بلایا، تو پھر مدینے میں روزہ چوم کر کے چلے آؤ گے یا ان امریکیوں سے ٹکر لینے کی ہمت بھی رکھتے ہو؟ اور ایک بات ذرا دل سے بولنا، دباؤ میں نہیں بولنا۔ میں جب آل انڈیا تبلیغ سیرت کا آفس کھولوں گا تو تم دل سے بولنا، اس جذبے سے بولنا جس جذبے کو غوث اعظم سے تم نے لیا ہے، اس اسپرٹ سے بولنا جس اسپرٹ میں شہید کربلا کا لہو شامل ہے، اس کلیجے سے بولنا جس کلیجے نے امیر حمزہ کی چھاتی سے کٹ کر کلیجے کو دانتوں سے چبا چبا کر ٹکڑے ٹکڑے کی حالت میں دیکھ کر کے ہم نے اپنے کلیجے میں وہی گرمی پیدا کی ہے۔ مجھے بتاؤ کہ اگر بغداد پر حملہ ہو گیا، اگر کربلا پر گولا گر گیا، اگر بمبارٹ میں نجف اشرف پر ہو گیا، اگر امریکہ نے ہوائی حملہ کیا، تو تم اپنے جوانوں کا لہو بوتلوں میں بند کر کے عراق کے تھی، تم پلٹ دو گے کہ نہیں؟ جو لوگ خون دینے کو تیار ہو ہاتھ اٹھائے، جو اپنا لہو اپنے جسم کا خون۔ اب ہم یقین کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ہمارا کلمہ طیبہ ہے، ہمارا ایمان ہے۔ لیکن رسول کو راضی کرنا، رسول کی خوشنودی، رسول کی محبت، جاتے ہو ہم اپنے کسی عمل سے، اپنے کسی سجدے سے، اپنے کسی تقوی سے یقین نہیں رکھتے کہ رسول راضی ہو جائے، ان کا کرم ہے اگر ہو جائے۔ ارے میں کیا، مفتی اعظم کیا، محدث اعظم کیا؟ یہ تو مجدد اعظم کو بھی سوچنا پڑا کہ رسول تک جانے کے لیے میں کسے لے جاؤں، رسول تک جانے میں میں کسے سہارا بناؤں، رسول تک جانے میں اپنی ذات کو کس نسبت سے معتبر بناؤں، رسول کی نگاہ میں جگہ پانے کے لیے کسے وسیلہ بناؤں، رسول کی بارگاہ میں اپنے آنکھوں کے آنسوؤں کی مقبولیت کے لیے کس کے دامن کو پکڑ کے جاؤں۔ بارگاہ مصطفیٰ میں اپنی دعاؤں میں، اپنی التجاؤں میں زندگی ڈالنے کے لیے کس کے نام کا سہارا لوں؟ تو امام اہل سنت مجدد ملت احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ رسول کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں تو یہی کہتے ہیں، تیری سرکار میں لایا ہے رضا اس کو شبھی، تیری سرکار میں لایا ہے رضا اس کو شبھی جو میرا غوث ہے اور لاجڑا بیٹا تیرا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مجدد آدم امام احمد رضا۔ امریکیوں، اگر نشے کی حالت میں عیاشی کے بستر سے اتر کر شراب کے نشے میں، سعودیوں کی دولت کی لالچ میں اگر تم نے کربلا پہ حملہ کیا، بغداد پر حملہ کیا، تو یہ جغرافیے پر حملہ نہیں ہے، یہ رسول کے بیٹوں پر حملہ ہے۔ اور اگر سعودیوں تمہاری وجہ سے رسول کے بیٹوں کا گھر لٹ گیا، تو پھر ہم سعودی بیٹیوں پر زندگی تنگ کر دیں گے، ڈھونڈ آئیں گے کہ اس خاندان کا کوئی بیٹا کہاں لاپتہ ہے۔
अगर वाशिंगटन में भी मिल गया तो कसम उसकी जिसके कब्जे में हाशमी की जान है, हम उस वाशिंगटन की गलियों में अपने चाहने वालों से आग लगवा देंगे, जो अली के दर को आग लगाएंगे, जो हुसैन की चौखट को आग लगाएंगे, जो गौसे आजम के दरबार को आग लगाएंगे, जो इमाम आजम अबू हनीफा की सरकार को आग लगाएंगे, जिस खेत से सहता को मयसर न हो रोगी, उस खेत के हर खोशे गंदुम को जला दो। बहुत इसलिए हमारा हज अब की बार जो होने वाला हज है वो सिर्फ हज सफर नहीं है, वो कलेजे और जिगर का काम है। इसलिए हम उस मुर्दा शैतान को भी मारेंगे जो तीन खड़े हैं, और जिंदा शैतानों को भी ढूंढ ढूंढ करके मारेंगे, और चाहे वो वीजा दें चाहे वीजा न दें, वीजा देना उनकी, वो वीजा देखें हम मुस्तफा की रजा देखें। इसलिए ये बात बिल्कुल तय है कि हम एक और बात तो नोटेबल है, मैं पूछता हूं कश्मीर के मसले को क्या सलामती कौंसिल ने हल होने दिया? नो। क्यूबा के मसले को, वियतनाम के मसले को, पनामा के मसले को, इसराइल के मसले को, नहीं, एक नहीं होते। हमने रूस को मनाया, चीन को समझाया, फ्रांस को बताया, बर्तानिया ने वीटो कर दिया, बात खत्म हो गई। जनरल असेंबली में जब इसराइल ने फलस्तीनियों का हक छीना तो अक्वामे मुत्तहिदा में 80 करारदादें मंजूर हुई, नियर अबाउट 80 करारदादें, लेकिन अमेरिका ने किसी पर अमल होने नहीं दिया, वीटो कर दिया। हम कहते हैं पूरा मुल्क हड़प कर लिया इसराइल ने, उर्दुन का इलाका छीन लिया इसराइल ने, गोलान पे हमले कर दिया इसराइल ने, सराय सीना पर हमला किया इसराइल ने, बेशुमार अरबों को मारा इसराइल ने, लेबनान में शरंगेजी की इसराइल ने, अपना फौजी हमला किया इसराइल ने, 80-80 करारदादे मंजूर हुई। आज बरसों गुजर गए मगर कोई भी पांचों के पांचों मुल्क एक होकर के इसराइल की मजम्मत नहीं करते। तीन तैयार होता है, दर हाजिर हो जाता है, एक वीटो कर देता है। ये क्या बात है कि एक छोटे से कोई पर इराक ने जब कब्जा किया तो ये पांचों के पांचों एक हो गए, ये पांचों के पांचों एक हो गए। न अमरीका वीटो कर रहा है, न रशिया वीटो कर रहा है, ये सब एक हो गए। इसका मतलब है यहूदी काफिर है, और काफिर के लिए सलामती काउंसिल में हिमायत की जाएगी, उसे बचाया जाएगा। मगर इराक ने अभी एक मुल्क कम किया है, कल दूसरा कम होगा, परसों तीसरा कम होगा, और कहीं ऐसा ना हो कि ये पूरा अरब एक ही मुल्क बन जाए, ये पूरा अरब कहीं एक मुल्क ना बन जाए। अगर पूरा अरब एक बन गया तो यहूदियत के पैर उखड़ जाएंगे, नसरानियत की जाय कट जाएगी, कुफर के अंधेरे मिट जाएंगे, नूर की रोशनी फैल जाएगी। इसलिए हम अरबों को एक नहीं होने देंगे, और कोई के नाम पर ये दो को एक नहीं होने दे रहे हैं। हमारी तो दिली तमन्ना ये है कि बगदाद ही की हुकूमत में कोई भी रहे, इसी में दुबई भी रहे, इसी में मस्कत भी रहे, इसी में बहरैन भी रहे, इसी में अबूधाबी भी रहे, इसी में सऊदीया भी रहे, इसी में सीरिया भी रहे, इसी में मिस्र भी रहे, जैसे खलीफा अब्दुल मजीद के जमाने में अरब और अजम एक ताकत बन गए थे, ऐसे ही सद्दाम हुसैन के जमाने में पूरा अरब एक मुल्क बन जाए और सारा अजम उसकी ताकत बन जाए, सारी ताकत बन जाए। मेरे दोस्तों, यही हमारी दिली ख्वाहिश है। इसलिए सलामती काउंसिल ये 5 मेंबर हैं जो परमानेंट हैं, और जानते हो सिक्योरिटी काउंसिल में कुल मेंबर 15 हैं। 15 मेंबर पूरी दुनिया का रिप्रेजेंटेशन नहीं कर सकते, क्योंकि 15 मेंबर 15 मुल्कों के होते हैं, और दुनिया 15 मुल्कों की नहीं है, 15 मुल्क से ज्यादा तो अरब है। तो ये जब दुनिया सैकड़ों मुल्क हो तो 15 मुल्क माइनॉरिटी है, और दुनिया जो है वो मेजॉरिटी है, तो मेजॉरिटी की रिप्रेजेंटेशन माइनॉरिटी से नहीं होगा। इसलिए सिक्योरिटी काउंसिल को हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए। सिक्योरिटी काउंसिल को हमेशा के लिए चार्टर से निकाल दिया जाए, और सिर्फ जनरल असेंबली हो, हर मुल्क मिंबर हो, और कसरत राय से फैसले हो,
ताकि पूरी दुनिया में वैसे ही जमहूरियत रहे जैसे भारत में जमहूरियत पल रही है, जैसे हमारे मुल्क में जमहूरियत की शाखें मजबूत हैं कि जिसके साथ कसरत राय हो उसी का फैसला माना जाता है। मुझे बताओ, सलामती काउंसिल को तोड़कर एक जमहूरी अदारा बनाया जाए कि नहीं? आपको ये जो अंग्रेजी में पढ़ी गई करारदादें, ये छो करारदाद, यहाँ के ये जो 50,000 से 60,000 अल्लाह जाने मेरे पास तो कोई माफी नहीं है, ये पूरा हाउ मेनी ऑडियंस कितने पब्लिक है मैं नहीं जानता, लेकिन ये जितने हजारों हजार लोग आए हैं, ये 100 तजवीजों से जिन्हें इत्तेफाक हो, जो तबलीग सीरत के पेश करता है इन 100 तजवीजों से मुत्तफिक हो वो हाथ उठावें। और नीचे कीजिए हाथ। और जो ये चाहते हो कि अमेरिका की दादागिरी चले, यूएनओ को जो उसने अपनी रखेल बना लिया जैसा चाहता है मोड़ देता है, ये सिलसिला जारी रहे, तो इन लोगों इससे इसके खिलाफ जो लोग हों वो हाथ उठावें। खिलाफ जो लोग 3-4 आदमी है, मालूम हुआ कि 3-4 आदमी भेजे गए, मगर मेरे दोस्त एक बात सही है, ये हाथ उठाने की आदत से उठाया है, इसीलिए मैं कहता हूं कि तुम सोच समझ कर हलफ उठाओ कि अगर अमरीका ने इराक पर अटैक किया तो बगदाद खतरे में है कि नहीं, करबला खतरे में है, नजफ अजरम खतरे में है, मक्का मदीना खतरे में है, असहाब की मजार खतरे में है, अंबिया की कुबूर खतरे में है, अमेरिका के बम्बार्टमेंट ने इन तमाम को खतरे में डाला कि नहीं? और अगर डाल दिया तो तुम क्या करोगे? हाँ, हमारी आवाम जिहाद के लिए तैयार है। वाखरो दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। ये पेशकश है रजा एंटरप्राइजेस की। हमारा पता है रजा एंटरप्राइजेस, दुकान नंबर 3, छोटा सोनापुर, नजद अकबर पीर भाई कॉलेज, मौलाना शौकत अली रोड, मुंबई नंबर 8, टेलीफोन नंबर 2309162 9।